Hello students, in previous video we discussed first four questions of exercise number 1.4. Now we are proceeding for the next question. Now suppose if we divide 1 by 7, right, if we divide 1 by 7, this is 0.10, 1s are 7, then 3, 30, 7 4s are 28, subtract 2, 20, 7 2s are 14, minus 6, 60, 7 8s are 56, subtract again 40, 7 5s are 35, subtract 5, 50, 7 7s are 49. Again we have got 1. We have started with 1, now we have got 1 here. That means at this stage number A, that is stage A and stage B, the remainders are same. Means this much number of digits are going to repeat now. Same numbers, digits abhi repeat karenge. That means 1 by 7 that gives you 0.142857 and this bar. How many digits are after decimal point? Check it. 1, 2, 3, 4, 5, 6. What is denominator number 7? 7 minus 1, 6. That much number of digits we are going to means get repeated. Yeah, 7 hai, 7 minus 1, 6, 1 hona chahiye numerator. 1 divided by 7 agar karenge. अगर सपोज 1 बाय 11 तो वहाँ पे डिजिट जो है उतने रिपीट करेंगे. 1 बाय 17 है तो 16 डिजिट यहाँ पे रिपीट करेंगे. नेक्स्ट क्वेश्चन वी आर गोइंग टू सी द सेम वन. आई हैव गिवन रफ आइडिया अबाउट दिस. मिस 1 बाय 7 से अगर डिवाइड 1 को 7 से अगर डिवाइड करते वी आर गोइंग टू गेट दिस एज अ क्वेश्चेंट. बट दीज डिजिट्स 1 2 3 4 5 6 6 डिजिट्स दे आर गोइंग टू रिपीट अगेन हियर. दैट्स अ डॉट डॉट एंड सो ऑन. दी at stage A and stage B remainders are same. Here the remainders are same. 1 by 7 that gives you 0.014. So yahan pe kitne digits? I will read that question, fifth one from textbook. What is the maximum number of digits in the repeating block? This is called the repeating block. Kyunki itna jo block of digits hai wo repeat karta hai. Block of digits in the quotient while computing 1 by 17. 1 by 7 की जगह 1 by 17 यहाँ पे टेक्स्ट बुक में. I took one simple example. Now 1 by 17, when we divide 1 by 17, we are going to get how many digits? I will write here. You can try at home. Just 0.058858. Then 2, 3, 5, 2, 3, 5, 2, 9, 4, 2, 9, 4, 1, 1, 1, 1, 7, 6, 4, 7. Right? This is the quotient after dividing this. Okay. Check it. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. How many digits are repeating here then? 1 less than this denominator. Means after how many digits that block is going to repeat? After 16 digits. So here we have a question. Just you can complete this division and you can get this quotient. You will get this quotient. You can check it. Okay. तो आपको क्वेश्चन में कहता है व्हाट इज द मैक्सिमम नंबर ऑफ डिजिट्स इन द रिपीटिंग ब्लॉक ऑफ द डिजिट्स इन द क्वोशेंट व्हाइल कंप्यूटिंग 1 बाय 17. 1 बाय 17 जब अपन कैलकुलेट करते हैं या डिवाइड करते हैं 1 को 17 से तो आपको कितने डिजिट्स का ब्लॉक रिपीट करता है. तो यहाँ पे आंसर क्या लिखना? 16 डिजिट लिखना. 16 पहले डिवाइड करके बताओ ये क्वोशेंट आएगा. यू कैन चेक इट. तो स्टार्टिंग में 1, बाद में लास्ट स्टेप में भी यहाँ पे 1 आएगा. राइट? तो यहाँ पे स्टॉप कर देना. जहाँ पे फिर से 1 आता है वहाँ पे स्टॉप कर देना. यू कैन ट्राई दिस डिविजन. गॉट इट? ओके, दिस इज द क्वेश्चन फॉर इट. यू कैन चेक इट. 17 का टेबल लर्न कर लो तो उससे इजी जाएगा, नहीं तो अन्य सिर्फ बहुत टाइम लगेगा. ओके, नेक्स्ट.
question number 6 now. Look at the several examples of rational number in the... See, we are going to take some example. Suppose if we divide 15 by 2, if we divide 23 by 10, or simply we can take 5, if we divide 273 by 100, if we divide 5 by 3, if we divide 15 by 7, all are rational numbers, p by q, integer, 15 integers, 2 integers, 23, 5, all these are integers, right? If we divide here, we will get 7.5. If we divide this, 5 4s are 30, 7s are 5, 13, 5 4, 5 is that 25. We divide this, 5 4s are 20.30, 5 6 are 30. Okay, now if we divide this, it comes 2.73. This decimal expansion is terminating one, terminating. This also terminating, this also terminating. But if we divide here, if we divide here, just to 5 by 3, this is 1.666 and so on. If we divide here, 7 2s are 14, 7 1s are 7. We divide 15 by 7, 7 2s are 14, subtract again 0.10, again it will come 7 1s are 7, subtract it 3, 30, then 7 4s are 28, subtract 2, 7 2s are 14, subtract 6, 7 2 is 14, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, okay, 7 8 is 56, subtract 4, 40, 7 5 is 35, subtract 5, again 0, 7 7 is 49. Now we, if we repeat yahan pe ye digit phir se repeat hote jayenge. If we check it carefully, these rational numbers, if the denominator, I read that question, look at the several examples, these are several examples of a rational number in p by q, q is not where p and q are integers, okay, p and q are integers with no common factors. इसमें देखो एक भी फैक्टर कॉमन नहीं है, यहाँ पे भी अपन ने ऐसा एग्जांपल लिया, कॉमन नहीं, इसमें भी कॉमन नहीं, इसमें भी कॉमन नहीं, मींस दीज आर को प्राइम्स. इफ नन ऑफ द फैक्टर अपार्ट फ्रॉम वन, अगर कुछ भी वन के अलावा कोई फैक्टर अगर कॉमन नहीं है, तो ये नंबर जो है ना को प्राइम नंबर्स, 15 एंड 2 आर को प्राइम, 23 5 को प्राइम, 5 एंड 3 को प्राइम, नो फैक्टर्स आर कॉमन एक्सेप्ट वन, हैविंग द other than one and having terminating decimal representation. देखो ये terminating decimal representation है, या decimal expansion. तो आगे क्या? Expansion. Can you guess what property Q must satisfy? Q मतलब denominator. ये denominator के बारे में आप क्या बोल सकते हैं? What you can guess what Q must, property Q must satisfy? See carefully. These are the factors of 2s only. These are the factor only 5s. Factors of 100 are 2s and 5s because 2, 2, 5, 5, and which these are the factors 2s and 5s. If none of the factor in between these two agar hai, or denominator agar sirf 2s mein hai, sirf 5s mein hai, and 2s and 5s mein agar hai, डेसिमल एक्सपेंशन डेफिनेटली टर्मिनेटिंग रहता है. टर्मिनेटिंग मीन्स आगे डिवीजन, इसको डिवाइड करो, रिमाइंडर जीरो, इसके इसमें रिमाइंडर जीरो, इसमें रिमाइंडर जीरो.
राइट right? तो इसलिए व्हाट व्हिच प्रॉपर्टी क्यू मस्ट सेटिस्फाई, तो आंसर क्या लिखना, राइट दैट द क्यू मस्ट हैव द फैक्टर्स ऑफ टूज और फाइव्स, ओनली टूज यू कैन राइट, ओनली फाइव्स और टूज एंड फाइव्स ओनली, सिर्फ टूज एंड फाइव्स। इसके अलावा अगर ये 300 लिया होता तो डेफिनेटली इसके फैक्टर में 3 अगर आया तो ये टर्मिनेटिंग नहीं होगा, राइट right? तो रिमेंबर दैट थिंग। तो इसके सिर्फ व्हाट प्रॉपर्टी क्यू मस्ट सेटिस्फाई, द क्यू मस्ट हैव द फैक्टर्स आइदर इन टूज और फाइव्स और टूज एंड फाइव्स, मीन सिर्फ फैक्टर्स डिनोमिनेटर के टूज के होने चाहिए या सिर्फ फाइव्स के चाहिए, टूज एंड फाइव्स। लेकिन इसके अलावा कर रहे हैं तो ये नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग आता, रिपीट कर दिया जाता, नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग इन दिस केस आल्सो, इन दिस वे यू कैन एक्सप्लेन इट। गॉट इट, समझ में? नाउ नेक्स्टली नेक्स्ट क्वेश्चन, सेवेंथ क्वेश्चन, राइट थ्री नंबर्स हुज डेसिमल रिप्रेजेंटेशन डेसिमल एक्सपेंशंस आर नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिकरिंग, नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिकरिंग आप रूट थ्री है, राइट रूट थ्री को 1.732 एंड डॉट डॉट डॉट, ये रिपीट भी नहीं करते, ये एग्जाम्पल से। तो राइट थ्री नंबर्स हुज डेसिमल एक्सपेंशंस आर नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिकरिंग, ये सेवेंथ क्वेश्चन। तो एक एग्जाम्पल ये रूट टू दे सकते, 1.414। नेक्स्टली यू कैन गिव रूट टेन, रूट टेन ऐसे 3.162777, यू कैन गिव एग्जाम्पल पाई, पाई इज आल्सो इरेशनल। और अपार्ट फ्रॉम दिस आपको अगर ये हार्ड लगता है तो ऐसे एग्जाम्पल्स लिखना, 1 0 1 00 1 000 1 4 times 0 1 ... ऐसे एग्जाम्पल्स, और 0.23 फिर 2 3 3 2 3 3 3 2 3 3 3 3 2 ... ये भी एग्जाम्पल्स आप लिख सकते हैं, यू कैन राइट इन दिस वे आल्सो, और यू कैन राइट 0003 0003 4 times 0003 एंड सो ऑन। इन दिस वे यू कैन राइट द एग्जाम्पल्स ऑफ जिसका डेसिमल एक्सपेंशन क्या रहता है, नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिकरिंग रहता है। ऐसे एग्जाम्पल्स नहीं लिखना 0.123456327 89 ... ये रॉन्ग एग्जाम्पल है, क्योंकि बहुत सारे डिजिट्स भी रिपीट कर सकते हैं, तो उसको नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिकरिंग ऑन व्हाट बेसिस वी कैन डिफाइन, इसमें बोल सकते हैं बिकॉज ये चेंज होते जा रहे हैं, 3 0s 4 ये रिपीट नहीं करते, राइट। बट ऐसा एग्जाम्पल लिखना रॉन्ग होगा, दैट विल बी डेफिनेटली रॉन्ग, दिस इज नॉट अ इरेशनल नंबर, क्योंकि ये ब्लॉक रिपीट भी हो सकता है, दिस नंबर ऑफ डिजिट्स कैन ऑल्सो बी गेट रिपीटेड, ओके। तो इसलिए ये याद रखना, ये दिस द सेवेंथ क्वेश्चन। नेक्स्ट एट क्वेश्चन, फाइंड थ्री डिफरेंट इरेशनल नंबर्स बिटवीन द रैशनल नंबर्स 5/7 एंड 9/11। 2 minutes on. roughly इसको एक दो डिजिट तक डिवाइड कर लेना, 5/7 If we divide it, 0.714285, अब डिवाइड करके देख लेना इसको, और 9/11 वी कैन एज अ 0.81। सी दिस फर्स्ट डिजिट इज 7, फर्स्ट डिजिट आफ्टर डेसिमल पॉइंट इज 8, राइट। तो याद रखना कि यहाँ पे 7 और 8 के बीच के नंबर्स ये हैव टू राइट इट, ये चेंज कर देना, फिर 81 है ना यहाँ पे, तो यहाँ पे 7-1 के बाद 7-2 आपको क्या नंबर्स लिखने हैं, इरेशनल नंबर्स, टू राइट द सब इरेशनल नंबर्स। अब देखो एग्जांपल्स कैसे लिखेंगे, तो 0.71 एक्चुअली ये 0 लेना रॉन्ग हो जाएगा, क्योंकि ये 4 है ना यहाँ पे,
फिर इसके पहले आएगा वो नंबर, थोड़ा डिफरेंट लेना, 7750, 7500, 7500, 7500, ऐसा एग्जांपल। फिर 0.760, 7600, 7600, 76... ऐसे एग्जांपल लिख सकते। 0.82 लिख सकते क्या? नहीं, बिकॉज 81 है ना, ये लास्ट नंबर है, तो उसके पहले वाले में आप 79 ले सकते, 790, 7900, 7900, 79... ऐसे एग्जांपल्स इरेशनल नंबर विच आर लाइंग बिटवीन 5/7 एंड 9/11, दीज आर द नंबर्स लाइंग बिटवीन दिस टू। Got it? This way you can write the irrational numbers. Nextly, I think this is the last question of your textbook. That is 9th question. Classify the following numbers as rational or irrational. See 23. Right? See this under root number. This is 23, which is a prime. That's why it is a irrational number. 23 है ना, prime है, इसलिए root के अंदर अगर prime number आया तो irrational है। Nextly, under root 225. If we find out the square root of 225, that's why it is a rational number. We have to classify it. It's a rational number. Next is, that is 0.3 first beat, second beat, and third beat. 0.3796. Right? This is a terminating one, that's why it is a rational one. Previously I have explained about this, तो याद रखना ये terminating है, आगे dot dot नहीं कुछ नहीं, तो इसलिए rational है, even dot dot भी होता, तो इसका मतलब non-terminating recurring का concept, इतने block, मतलब ये हो सकता है। यहाँ पे इज रैशनल, ये टर्मिनेटिंग है लेकिन। नेक्स्ट वन फोर्थ वन, दैट इज 7.478478, दिस इज नॉन टर्मिनेटिंग रिकरिंग, ये रिकर कर रहे हैं, दैट्स व्हाई इट इज अ रैशनल नंबर, इट इज अ रैशनल नंबर, नॉन टर्मिनेटिंग रिकरिंग है। नेक्स्ट फिफ्थ, फिफ्थ एग्जाम 1.10, 100, 1000, 14 टाइम्स 0, 1 डॉट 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 डॉट, तो एग्जाम्पल डेफिनेटली नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिकरिंग में आता, दैट्स व्हाई इट इज अ इरेशनल नंबर। बट इट रूट 23, ये जो 23 है प्राइम है, दैट्स व्हाई इट इज इरेशनल। इट 225 इज अ परफेक्ट स्क्वायर है, स्क्वायर रूट फाइंड करें तो 15 आता, दैट्स व्हाई इट्स रैशनल। 0. दिस इज टर्मिनेटिंग है इसलिए रैशनल। दिस अगेन सी दिस नंबर नॉन टर्मिनेटिंग रिकरिंग है, दैट्स व्हाई इट्स रैशनल। 1.10, 100, 1000, 14 टाइम्स 01, ये नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिकरिंग में आता, दैट्स व्हाई इट इज अ इरेशनल नंबर। गॉट इट? दिस कंप्लीट्स आवर एक्सरसाइज। वी विल सी द नेक्स्ट एक्सरसाइज in the next video. Thank you.